morning, student. Today is 14th of September 2020 and the day is Monday. Student, today we will read the sound of U with mute E. बच्चों, आज जो है हम साउंड पढ़ेंगे U की, जिसमें E जो है साइलेंट होता है ना। तो जब U और E किसी वर्ड्स में साथ में मिलते हैं तो उसका प्रोनाउंसिएशन यू हो जाता है। ओके, नाउ लुक हियर इन आवर फर्स्ट पिक्चर, देयर इज अ बॉय। ये एक बॉय है और ये जो बॉय है ये कैसा है? CUTE, क यू ट। सीख लिया हमने, क पढ़ा, फिर यू है, फिर टी है और फिर ई है। लेकिन जो ई है वो साइलेंट है और उसे हमने यू के साथ ऐड कर लिया है तो उसका प्रोनाउंसिएशन यू हो गया। तो CUTE, क यू ट, क्यूट। ओके, वेरी गुड। नाउ सेकंड इज अ गम। यहाँ पे एक गम की पिक्चर दी गई है तो उसकी हम स्पेलिंग रीड करते हैं। GLUE, GL, ग्ल, ग्ल, यू, ग्लू। ओके, the third is here TUBE, tube, tube. The fourth one is FLUTE, flute, flute. After this BLUE, BLU, blue. And the last picture is CUBE, cube, cube. Now here some other words are given to you and you have to read like CUBE, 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 JUTE, jute, MUTE, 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 HUGE, huge, FUME, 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 PLUME, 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 LUKE, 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 SUKE, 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 DUKE, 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 TUNE, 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 FLUE, flew, flew, HUE, hue. Now here after these words there is an activity. बच्चों, ये एक एक्टिविटी है। नीचे जो आपको दी गई है वो मैम आपको समझा देती है। आपको बच्चों क्या करना है कि घर में आप अपने फैमिली के साथ बैठेंगे और आपको एक पिलो या कुशन लेना है और उसे आपको 1 बाय 1 पास करना है। ओके, और जब वो कुशन जिसके पास भी रुकेगा तो उस हर एक आपके फैमिली मेंबर को एक वर्ड बोलना है जो साउंड ऑफ यू विद म्यूट ई साउंड होगा, जैसे कि क्यूट, ग्लू, ट्यूब और एक्सेट्रा जो आज आपने पढ़े हैं। ओके, ऐसे ही आप 1 बाय 1 एक एक वर्ड अपने हर एक फैमिली मेंबर से सुनेंगे। ओके स्टूडेंट, जो अबव 6 पिक्चर्स हैं आपको वो वर्ड्स अपनी नोटबुक में लिखने हैं ब्यूटीफुली कर्सिव राइटिंग में। ओके, आफ्टर दिस there is a UI sound words, UI, okay, U, इसको भी हम क्या पढ़ेंगे? U. The first, here some pictures are given to you and the first one is JUICE, juice, juice. ठीक है, इसमें UE का साउंड आता है, UE. ओके, the second is FRUITS, fruits, fruits. ओके, fruits, T है, T, S है, S, तो fruits, UI को हमने U पढ़ाया है ना। फिर है
SUIT suit, इसमें यूई का साउंड आता है, यू ई है ना, यूई। GUITAR गिटार, गिटार, गिटार। QUILL क्विल, क्विल। 6 है QUILT क्विल्ट, quilt. Now here some more words given to you, and that is QUITE, QUTE, quite. Second has SUITE, sweet, sweet. Third है GUILT, guild, guild. फिर है BUILD, build, build. QUIT, quit, quit मतलब छोड़ना है ना। And the last one is RUIN, ruin, ruin. Now student, here is an activity that you can do in school. So you will read all these words in your home and also do this in your notebook. The above 6 words only, okay, of both the sounds. Okay students, now here it's enough for today. Thank you and have a nice day.